हेलो गाइस, ये देखिए भाई पपी कैसे भाई तार जोड़ रहा था तो भाई कैसे चट्टान पर से गिर गया भाई। ये देखिए इसकी मम्मी कैसे भाई रो रही है अपने बच्चे के लिए। देखिए कैसे अपने बच्चे को भाई के हॉस्पिटल में ले जाकर कैसे भाई भीख मांग रही है और कितना मेहनत कर रही है भाई अपने बच्चे के लिए। देखिए कितना भाई पत्थर फोड़ रही है और कितना भाई काम कर रही है। इसके लिए एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता है। ये देखिए बेचारा पप्पी की हालत दिन पर दिन बिगड़ती जा रही है। ये देखिए भाई कैसे पैसा लेकर भाई हॉस्पिटल में इसकी मम्मी अपने बच्चे के लिए फी जमा कर दी। भाई इसका बेटा पपी बच गया। इसके लिए एक लाइक सब्सक्राइब तो बनते हैं। देखिए भाई दोनों कितने खुश हो गए। इनके लिए एक लाइक